आइए समझते हैं कि एडेनोइड हाइपरट्रॉफी से कान में बार बार इन्फेक्शन क्यों होता है। एडेनोइड गले के ऊपरी हिस्से में स्थित लिम्फोइड टिश्यूज होते हैं जो संक्रमण या इन्फेक्शन से लड़ने में मदद करते हैं। बच्चों में एडेनोइड का बढ़ना यानी एडेनोइड हाइपरट्रॉफी काफी कॉमन है। बढ़े हुए एडेनोइड यूस्टेशियन ट्यूब को ब्लॉक करते हैं जिससे मध्य कान में द्रव्य या फ्लूइड जमा हो जाता है। यह द्रव्य बैक्टीरिया के लिए अनुकूल वातावरण प्रदान करता है जिससे बार बार कान में इन्फेक्शन होता रहता है।